अगर आपकी स्किन का बैरियर ख़राब हो गया, आपकी स्किन अनइवन हुई हुई है, डलनेस आई हुई है, तो बहुत ही आसान होम रेमेडी बताने वाला हूँ। ये आपने वीक में 2 या 3 बार अप्लाई करनी है, बेस्ट रिजल्ट्स आएंगे। आपने 1 टेबल स्पून जो है ना वो दही लेना है। दही में लैक्टिक एसिड होता है, तो आपकी स्किन जो है ना वो जो अगर डल हुई है वो भी डलनेस भी कम करेगा और डीप क्लींजिंग भी कर देता है और बैरियर रिपेयर भी करता है। हनी में नेचुरल ह्यूमिडिटेंट्स होते हैं, तो ये आपकी जो ग्लो चला गया है, आपकी स्किन का बैरियर ख़राब हो गया है, उसको रिपेयर करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। ठीक है ना। 1 टेबल स्पून हनी, 1 टेबल स्पून आपने योगर्ट लेना है। इन दोनों को मिक्स करके 15 से 20 मिनट लगाएं, बाद में वॉश कर दें। आप ये रेमेडी हफ्ते में 2 बार यूज़ कर सकते हैं या 3 बार यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।